बुलडोजर, बुलडोजर। और ये देखो, ये है बुलडोजर। ये बहुत शक्तिशाली है। ये मिट्टी और बड़े बड़े पत्थरों को धक्का देकर रास्ता साफ कर देता है। धकेलने वाली मशीन। एक्सकवेटर, खुदाई मशीन। यहाँ देखो बच्चों, ये है एक्सकवेटर। इसे हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। इसका पंजा बहुत बड़ा होता है जो मिट्टी खोदने का काम करता है। ये है खुदाई मशीन। डंप ट्रक, डंप ट्रक। जरा इसे तो देखो, ये है डंप ट्रक। ये मिट्टी और रेत को एक जगह से दूसरी जगह ढोने का काम करता है। यह अपना सामान पीछे से आसानी से गिरा देता है। काम करता है डंप ट्रक। सीमेंट मिक्सर, सीमेंट मिक्सर। घूमती हुई मशीन देखी? इसे सीमेंट मिक्सर कहते हैं। ये सीमेंट, रेत और पानी को आपस में अच्छे से मिलाती है। क्रेन, क्रेन। वो देखो कितनी ऊंची मशीन। वो क्रेन है। ये भारी से भारी सामान को ऊपर उठाती है और दूसरी जगह पहुंचा देती है। ये है क्रेन। देती है। लोडर, लोडर। ये है लोडर मशीन। इसका काम है मिट्टी और पत्थरों को जमीन से उठाकर ट्रक में भरना। बैकहो लोडर, बैकहो लोडर। ये तो जादूगर है। इसे बैकहो लोडर कहते हैं। ये खुदाई भी कर सकती है और सामान लोड भी कर सकती है। दो काम एक साथ। रोड रोलर, रोड रोलर। सड़क को चिकना कौन बनाता है? ये रोड रोलर। यह जमीन को दबाकर उसे समतल और मजबूत बनाता है। रोड रोलर। ग्रेडर, ग्रेडर। यह है ग्रेडर मशीन। जब सड़क बनानी होती है तो यह उसकी सतह को बिल्कुल बराबर कर देती है। फोकलिफ्ट, फोकलिफ्ट। छोटी पर बहुत काम की। ये है फोकलिफ्ट। ये गोदामों में भारी डिब्बों को आसानी से उठा लेती है।